हाय गाइस, इंडियन फाइटर जेट्स आके नया स्टॉक आके फाइटर जेट्स विद कैमरा के साथ में। कैमरा क्लैरिटी देखो, इसकी कैमरा क्लैरिटी बता रहा हूँ। इंडियन फाइटर जेट विद स्मोक, कैमरा क्लैरिटी देखो कैसे, यहाँ स्मोक देखो कैसे आता है विद स्मोक और लाइटिंग। फर्स्ट टाइम इन बैंगलोर, फर्स्ट टाइम प्रेस्टीज टेलीकॉम के पास उड़ा के भी दिखा दूंगा। स्टेबिलिटी भी कितनी अच्छी है और कैमरा क्लैरिटी भी देखो कितना है, विद स्मोक आ रही है। लाइटिंग देखो, फर्स्ट टाइम इन बैंगलोर, फर्स्ट टाइम प्रेस्टीज टेलीकॉम में आके चाहिए। स्मोक देखो कैसा आ रहा है, सही चीज की देखो, विथ स्मोक, लाइटिंग देखो और कैमरा क्लैरिटी देखो इसकी कैसी है। देख कैमरा क्लैरिटी, स्टेबिलिटी देखो इसकी कैसी है, विथ स्मोक। स्मोक तक कैसा निकल रहा है। फर्स्ट इंडिपेंडेंस वीक ऑफर है 3200 रुपीज में, सिर्फ और सिर्फ मेरे फॉलोवर्स और सब्सक्राइबर्स के वास्ते। इंडिपेंडेंस वीक ऑफर 3200 में दे रहा हूँ। इसका प्राइस आके 3200, ऑनलाइन तो इसका 5000 6000 रुपीज है। मेरे पास सिर्फ और सिर्फ 3200 में है, ओनली फॉर माई फॉलोवर्स।